Hello students, how are you all? I hope you are enjoying at home during lockdown. Then stay home, be safe, and keep your society also safe and your family also. चलिए अब कुछ स्टडी भी कर लेते हैं. Let's start of chapter first of mathematics. The name of the chapter one is rational numbers. All of you are familiar with the rational number, but we will start again. What are the rational number? Rational numbers are in p by q form, where p is numerator and q is denominator. Second, p and q both are integers. Integer means numbers can be positive and numbers can be negative. Third, q is not is equal to zero. This is the definition of rational numbers. First, in p by q form. Second, p and q both are integers. And third, q is not is equal to zero means denominator will not be zero. Take example of it. Like 2 by 3, minus 4 by 5, minus 3 by minus 7, and dash dash dash. Okay? Clear aapko rational number? Now come to the second topic, equivalent rational numbers. Aapko naam se clear ho raha hai? Equivalent means equal. I am going to explain with the help of example. Minus 3 by 4. You have to write the equivalent rational number of minus 3 by 4. Depends on question ki aapse kitne equivalent rational numbers puche gaye hain. But kaise find karna hai? I am going to tell you. See, minus 3 by 4. We will multiply this number. Firstly, by the smallest number, 2 and 2. अब दोनों numbers को means numerator and denominator को same number से multiply करोगे, then see, मैंने इसको 2 और 2 से multiply किया है, means 3 2 जा 6, minus का minus, and 4 2 जा 8, then minus 6 by 8 is the equivalent rational number of minus 3 by 4. Next, we will take a next number after 2, 3 will come, then minus 3 by 4 multiply by 3 and 3. मतलब याद रहे कि हमें जो multiply करना है वो same number से ही करना है. You can't multiply by different numbers. आप इसको 3 से और इसको 4 से multiply नहीं कर सकते. अगर आप numerator को 3 से कर रहे हो तो आपको denominator को भी 3 से ही करना है. Okay? 3 3 जा 9, minus का minus, and 4 3 जा, it's a by mistake, 12. Then minus 9 by 12 is a also equivalent rational number of minus 3 by 4. Clear aapko ki aapko rational number equivalent rational numbers kaise find karna hai? Okay. Now come to the next topic, standard form. Yes, aapko question aayega beta is pe ki aapko kise bhi rational number ko standard form mein kaise convert karna hai. तो आप कैसे सॉल्व करोगे? टेक एग्जांपल 33 अपॉन माइनस 44. स्टैंडर्ड फॉर्म इज स्मॉलेस्ट फॉर्म. आपको इस नंबर को सबसे स्मॉलेस्ट नंबर में चेंज करना है, स्मॉलेस्ट फॉर्म में चेंज करना है. सी 33 अपॉन माइनस 44, इसे आपको कॉमन नंबर से डिवाइड करना है. कॉमन नंबर, ऐसा कॉमन नंबर जिसमें 33 भी आता है और 44 भी आता है. देन 11 इज अ कॉमन नंबर. 11 3 जा 33, 11 4 जा 44, माइनस का माइनस, हमारा क्या आ गया 3 अपॉन माइनस 4. अगर ये आपका फर्दर डिवाइड हो रहा है किसी कॉमन नंबर से तो आप इसको फर्दर डिवाइड कर सकते हो, बट अकॉर्डिंग टू मी ये आपका फर्दर डिवाइड नहीं होगा बिकॉज बोथ आर दी डिफरेंट नंबर्स. 3 और 4 एक साथ किसी टेबल में नहीं आते. ओके, देन 3 अपॉन माइनस 4
is a standard form of 33 upon minus 44. Standard form clear हो गया आपको? Okay. Now, next topic is comparison of rational numbers. हम rational numbers को कैसे compare कर सकते हैं? Then we have a two methods to compare the rational number. First method is cross multiplication method. आपको नाम से clear हो रहा है? Cross multiplication method. Means multiply तो करना है, but cross में. Cross. We're taking example. 3 upon minus 4 or minus 5 upon 6, which is a greater? We have a two rational numbers and question is which is a greater? In दोनों में से कौन सा बड़ा है? कौन सा method use कर रहे हैं? Cross multiplication. Okay. Firstly, you have to remember this. Denominator can't be negative. जो denominator है वो आपका negative नहीं हो सकता. तो हम से क्या करते हैं, चेंज कर लेते हैं, तो आपको क्या हो जाएगा, -3/4 एंड -5/6. इसका डिनोमिनेटर आपका ऑलरेडी क्या है, पॉजिटिव. ठीक है, हमने ले लिया. नाउ डू क्रॉस मल्टीप्लिकेशन. 4 को 5 से और 3 को 6 से क्रॉस में कर दिया, तो उसका नाम ही क्या है आपका, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन. ओके, -3/6 कॉमा -5/4. 6 × 3 = 18, माइनस का माइनस, 5 × 4 = 20, माइनस का माइनस. यू सी बोथ नंबर्स आर इन नेगेटिव फॉर्म, देन विच इज अ ग्रेटर. बेटा जब हम नेगेटिव नंबर्स को कंपेयर करते हैं ना, तो क्या होता है कि जो नंबर जितना ही लार्ज होता है उसे उतना ही स्मॉलेस्ट में काउंट किया जाता है. ओके, देन इन -18 एंड -20 which will be a greater, -18 is a greater and -20 is a smaller. -18 आपका greater है, -18 आपका था किसका, 3/-4, then 3/-4 is greater than -5/6. We have solved this question by using cross multiplication method. Now second method is LCM method. LCM से तो आप सारे फैमिलियर होंगे बेटा, क्योंकि हम पहले भी सॉल्व कर चुके हैं, 7th में भी, 6th में भी और 5th में भी हमने LCM लेना सीखा है. ओके, नाउ सी सेम एग्जांपल वी आर टेकिंग, 3/-4 और -5/6. सेम डिनोमिनेटर्स कांट बी नेगेटिव, तो जो माइनस है आपको कहाँ शिफ्ट हो जाता है, ऊपर. हम इसको पॉजिटिव बना देते हैं. Now take LCM of 4 and 6. Because हम LCM लेते हैं वो always denominators का ही लेते हैं, 4 and 6. What is the LCM of 4 and 6? आपको find, आपको solve करना आता है. मैंने solve कर लिया है, तो मेरा क्या आया, 12. हमने 12 ले लिया. हमें क्या करना है कि हमें इनके denominators को same बनाना है. Means 12/4, 3. और 3 को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, न्यूमरेटर से. -3/3 कॉमा, सेम प्रोसेस, 12/6. 12 को आप 6 से डिवाइड करोगे, आपका आएगा 2. 2/-5, -5/2. 3 × 3 = 9, -9. 5 × 2 = 10, -10. अब इन दोनों में से आपका कौन सा ग्रेटर है, बिकॉज बोथ नंबर्स आर इन नेगेटिव फॉर्म. मैंने अभी आपको बताया कि जब हम नेगेटिव नंबर्स को कंपेयर करते हैं कि विच इज़ अ ग्रेटर, जो नंबर आपका सबसे छोटा होगा वो आपका ग्रेटर में काउंट होता है. मींस -9 इज अ ग्रेटर नंबर. -9 आपका किसका था, जिसका न्यूमरेटर 3 है. दिस नंबर इज अ ग्रेटर. आंसर, बोथ आंसर आर सेम. देन यू कैन सॉल्व द क्वेश्चन बाई यूजिंग एनी मैथड इन विच यू आर कम्फर्टेबल. You can use first method, you can also use second method. आप जिसमें comfortable हैं वो method use कर सकते हैं. Okay? On the basis of this explanation, you have to solve exercise first A of your book. Now, second topic is
रिप्रेजेंटेशन ऑफ रैशनल नंबर्स ऑन नंबर लाइन। नंबर लाइन क्या है आप लोगों को पता है, हम डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस क्लास में। अब क्वेश्चन ये है कि हमें नंबर लाइन पे रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट करना है, हाउ कैन वी रिप्रेजेंट रैशनल नंबर्स ऑन द नंबर लाइन। दिस इज अ नंबर लाइन, जीरो पॉजिटिव नंबर्स, नेगेटिव नंबर्स, क्लियर। वी हैव एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ले रहे हैं हम 1/2। आपको इस नंबर लाइन पे 1/2 को रिप्रेजेंट करना है, देन हाउ कैन यू रिप्रेजेंट इट्स। सी बेटा, फर्स्टली चेक द डिनोमिनेटर 2, न्यूमरेटर 1, मीन्स 0 से लेकर 1 तक आपको 2 पार्ट्स करने हैं, बिकॉज डिनोमिनेटर क्या है आपका 2, देन 1, 2, 2 पार्ट्स हो गए आपके। ओके, उसने बोला 1/2, मीन्स 2 पार्ट में से आपको फर्स्ट पे जाना है, इस पे, यहाँ पर क्या हो गया 1/2। सेकेंड, -1/3, मीन्स फर्स्टली चेक दिस नंबर इज अ नेगेटिव नंबर, तो आप नेगेटिव साइड पे आओगे। चेक द डिनोमिनेटर 3, मीन्स 0 से लेके 1 तक आपको 3 पार्ट्स करने हैं इक्वल, 1, 2, देखिए 3 पार्ट्स हो गए, 1, 2, 3, और फर्स्ट पार्ट पे आपको सर्कल करना है, दिस इज योर -1/3। दिस क्वेश्चन इज क्लियर। सेकेंड एग्जाम्पल 3/1/2, दिस इज योर मिक्स्ड फ्रैक्शन, मिक्स्ड रैशनल नंबर, और मिक्स्ड रैशनल नंबर को आपको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है। मैंने 2 नंबर्स ले लिए हैं, पॉजिटिव भी ले लिया और नेगेटिव भी ले लिया, ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। मैंने यहाँ पे ले लिया आपका 0, 1, 2, 3। पॉजिटिव साइड लेते हैं पहले, बिकॉज ये नंबर आपका क्या है, पॉजिटिव है, तो मुझे पॉजिटिव साइड से मतलब है, मैं नेगेटिव साइड नहीं जा रही अभी। सी, उसने क्या बोला है, 4, ये क्या आपका होल नंबर है आपका 3, मीन्स मुझे जो स्टार्ट करना है वो 3 के बाद स्टार्ट करना है। 3 के बाद क्या करना है मुझे, चेक डिनोमिनेटर 2, मीन्स 3 से लेके 4 तक आपको 2 इक्वल पार्ट्स करने हैं, और 1 एंड 2, और फर्स्ट वाले पे सर्कल कर देना है, 3, 1/2, क्लियर। नेक्स्ट एग्जाम्पल -1/2/3, मीन्स दिस नंबर इज योर नेगेटिव नंबर, मुझे नेगेटिव साइड जाना है, -1 और -2, आपका होल नंबर जो है -1 है आपका, मुझे यहाँ पे 1 के बाद प्रोसेस स्टार्ट करना है। 1 के बाद आपको क्या करना है, चेक द डिनोमिनेटर, कितने आपका डिनोमिनेटर क्या है, 3, मीन्स आपको -1 से लेके -2 तक 3 इक्वल पार्ट्स करना है, 1, 2, 3, और न्यूमरेटर क्या आपका 2, मीन्स उसके सेकंड पार्ट पे सर्कल कर देना है, क्या है आपका -2/3, क्लियर बेटा। तो ऑन द बेसिस ऑफ दिस एक्सप्लेनेशन आपको अपनी एक्सरसाइज फर्स्ट बी सॉल्व करनी है। नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज ऑपरेशंस ऑन रैशनल नंबर्स। फर्स्ट बेटा, वी हैव 4 ऑपरेशंस ऑन एनी नंबर्स, तो यहाँ पे आपका रैशनल नंबर है, तो उन्हीं पे सॉल्व करेंगे ऑपरेशंस को। फर्स्ट ऑपरेशन आपका एडिशन, सेकंड सब्ट्रैक्शन, थर्ड मल्टीप्लिकेशन, फोर्थ डिवीजन। वी विल अप्लाई ऑपरेशन 1/1 ऑन द क्वेश्चंस। फर्स्ट इज योर एडिशन ऑफ रैशनल नंबर्स। एडिशन मीन्स क्या होता है आप लोगों को पता है, ऐड करना, और रैशनल नंबर्स क्या होते हैं अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ बेटा। देन यू विल डिस्कस फर्स्ट ऑपरेशन एडिशन बाय टेकिंग एग्जाम्पल। बेटा सी, एड
minus 2 by 5 and 4 by 5 both are rational number, you have to add it. We have two types of rational numbers. Like means जिसको denominators आपके क्या होते हैं, same होते हैं. Firstly, जिसके denominators आपके same होते हैं उसमें आपको ज़्यादा efforts करने की ज़रूरत नहीं है. See, both are 5, तो हमने 5 को नीचे लिख दिया, ऊपर जो आपका same उसको वैसे ही add कर देते हैं. minus 2 plus 4, minus plus minus 2 upon में 5, ये क्या है आपका answer. Next question, 3 by 4 and minus 3 by 5, आपको इसे ऐड करना है. सी डिनोमिनेटर्स आर डिफरेंट. तो बड़ा ऐसे क्वेश्चंस को हम एलसीएम की हेल्प से सॉल्व करते हैं. फर्स्ट टेक का एलसीएम ऑफ 4 एंड 5, देन विल कम 20. राइट हियर 20 डिवाइड बाय 4 मीन्स 5 मल्टीप्लाई 3, एडिशन करना है तो प्लस का साइन आएगा. 20 डिवाइड बाय 5 विल कम 4 एंड 4 मल्टीप्लाई माइनस 3, 15 माइनस 12 अपॉन 20, 15 माइनस 12 3 अपॉन 20. अगर ये आपका कैंसिल होता है तो आप इसको कैंसिल कर सकते हो, अगर नहीं हो सकता तो ये आपका क्या है आंसर. सेम प्रोसेस वी विल फॉलो फॉर द सब्ट्रैक्शन ऑफ रैशनल नंबर्स. सेम प्रोसेस, सी वी आर सॉल्विंग द एग्जांपल्स. सॉल्व सब्ट्रैक्ट 3 बाय 4 फ्रॉम 1 बाय 3. बड़े आपके फ्रॉम वाले क्वेश्चंस हैं, मींस आपका जो सेकंड नंबर है वो पहले आता है, बीच में साइन आएगा माइनस का, और जो फर्स्ट नंबर है वो आपका सेकंड पोजीशन पे आता है, मीन्स माइनस 3 बाय 4. आपको ऐसे करना है. प्रोसेस आपका बिल्कुल एडिशन की तरह ही होगा. डिनोमिनेटर्स आर डिफरेंट, देन टेक अ एलसीएम ऑफ 3 एंड 4 विल कम 12. सेम 12 डिवाइड बाय 3 विल कम 4, 4 मल्टीप्लाई बाय 1, साइन विल कम माइनस, बिकॉज क्या कर रहे हैं, हम सबट्रैक्ट कर रहे हैं यहाँ पे. नेक्स्ट 12 डिवाइड बाय 4 विल कम 3 एंड 3 मल्टीप्लाई बाय 3, 4 वन जा 4 माइनस 3 3 जा 9 अपॉन में 12. आपका जो 4 है प्लस का है, 9 आपका माइनस का है, तो अब क्या हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस, देन 5 और 5 आपका किसका आएगा, माइनस का, बिकॉज जो आपका जो ग्रेटर नंबर है वो माइनस का है 9. नीचे क्या आएगा आपका 12, ये आपका कैंसिल नहीं हो सकता, देन दिस इज योर आंसर. आपको सारे क्वेश्चंस ऐसे ही सॉल्व करने हैं. ओके, नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज एडिटिव इनवर्स. एडिटिव इनवर्स क्या होता है आपका, एडिटिव इनवर्स मतलब बेटा चेंजिंग ऑफ साइन. अगर आपका क्वेश्चन प्लस में गिवन है आपको, तो आंसर आपका नेगेटिव फॉर्म में आएगा. अगर आपका क्वेश्चन नेगेटिव फॉर्म में गिवन है, तो आंसर आपका पॉजिटिव फॉर्म में आएगा. क्लियर? सी फर्स्ट आपका क्या था, 1/3, देन एडिटिव इनवर्स ऑफ 1/3 इज माइनस 1/3, बिकॉज ये आपका किसका था, प्लस का था. ओके, नेक्स्ट एडिटिव इनवर्स ऑफ माइनस 17 अपॉन 8 मीन्स ये आपका नेगेटिव है, माइनस 17 अपॉन में 8, तो आपका एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, 17 अपॉन में 8. आई होप कि आपको ये एक्सप्लेनेशन क्लियर हुआ होगा. देन ऑन द बेसिस ऑफ दिस एक्सप्लेनेशन यू विल सॉल्व योर एक्सरसाइज. फर्स्ट सी आई विल सेंड ऑल द फोटोज ऑफ योर एक्सरसाइज एंड यू हैव टू सॉल्व ऑल द क्वेश्चंस. थैंक यू सो मच.